अच्छा, जिस बार लाए हैं हम आपके लिए 5 डोर अलमारी, जिसमें एक जो सा डोर है ना, वो एल्यूमिनियम का बना हुआ है। इधर आज कस्टमर ने कहा था कि हमारा 30-35 हज़ार वाला सूट जो सा वो नजर आए, इसलिए हमने तो शीशा लगा दिया। ये लगी है ग्रे कलर की यूवी शीट। उसके बाद साथ में हमने ऐड किया एक ड्रेसिंग, जो कि देखे टच सिस्टम है। डबल लाइट है, ये खुद चेंज होगी, ऑटो भी है मैनुअल भी है। उसके साथ हमने ये ऐड किया एलईडी रैक। ये इधर भी ड्रा